सब्सक्राइब करें और दबाएं बेल आइकन ताकि कोई खबर रह न जाए। नाज़रीन, आपको बताएं, लाहौर समेत पंजाब भर में आज से 24 जनवरी तक बारिशों जबकि मरी और गिलियात में बर्फबारी का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरबी हवाएं शुमाली बलोचिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल हो गई हैं, जिसके बायस लाहौर, सरगोदा, मियांवाली, कुशाब, पक्खर, फैसलाबाद, जंग और टोबा टेक सिंह में तेज़ हवाओं के साथ बारिश मुतवक्को है। गुजरांवाला, गुजरात, हफ्जाबाद, कसूर, सियालकोट, नारोवाल, शेखुपुरा और ननकाना साहब में वक्फे से बारिश और सालाबारी भी मुतवक्को है। बारिश और बर्फबारी से सर्दी की शिद्दत भी बढ़ जाएगी। बलूचिस्तान में क्वेटा, मस्तूंग, जूक, ज़ियारत, चमन, पशीन, हरनाई, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला और मुस्लिम बाग में हल्की से दरमियानी बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है, जबकि दीगर अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा।